गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज बेटा आप लोगों को हम पॉप साउंड जो है कि सुनाएंगे, जिसमें ड्यू टू प्रोडक्शन ऑफ हाइड्रोजन गैस इन अ टेस्ट ट्यूब। तो बेटा इसमें क्या रिएक्शन होती है इसके बारे में भी आपको बताएंगे। जैसे पहले हमें लेना पड़ेगा जिंक डस्ट। ये हमारा पाउडर फॉर्म होता है जिंक मेटल, तो जिंक डस्ट बोला जाता है। और हमारा ये सॉलिड फॉर्म में होता है जिंक मेटल, दोनों मेरे पास है। तो बेटा हम लोग जिंक डस्ट का इस्तेमाल करेंगे। अगर जिंक डस्ट नहीं है तो जिंक मेटल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसमें टाइम लेगा रिएक्शन में और कोई बात नहीं है। और जिंक डस्ट से आपका रिएक्शन तुरंत होना स्टार्ट हो जाएगा। बस फ़र्क इतना है, दोनों से रिएक्शन होगा, दोनों से हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होगी। तो और ये बेटा हमारा एसिड में क्या यूज़ करना, हमें डाइल्यूटेड सल्फ्यूरिक एसिड यूज़ करना है मुझे। यह प्रकार का हमारा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है, जिसमें हाइड्रोजन की रिएक्टिविटी कम होती है एज़ कम्पेयर टू द जिंक। इसलिए बेटा जिंक क्या काम करता है, डिस्प्लेस कर देता है हाइड्रोजन को फ्रॉम देयर सोल्यूशन। बोले तो सल्फ्यूरिक एसिड सोल्यूशन में से हाइड्रोजन को क्या कर देता है, निकाल देता है, डिस्प्लेस कर देता है। तो आते हैं वही हम लोग प्रैक्टिकली जो है करते हैं। हमने बेटा क्या काम किया, एक टेस्ट ट्यूब ले लिया और टेस्ट ट्यूब होल्डर में इस तरह से लगा दिया है हमने पहले से ही। और एक स्पैचुला लेते हैं और इस स्पैचुला से जिंक डस्ट इसमें डाल देते हैं। ठीक है बेटा, ये हमारा जिंक डस्ट इसमें पड़ गया है। अब इसके बाद क्या काम करते हैं बॉस, इसको बगल में साइड में रख देते हैं पहले काम। फिर बेटा हम लोग ड्रॉपर ले लेते हैं। ये रहा हमारा ड्रॉपर, और ड्रॉपर के हेल्प से डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड करना क्या, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड जैसे ही आप इसमें इंसर्ट करेंगे टेस्ट ट्यूब में, तो ये रिएक्शन करना स्टार्ट हो जाएगा। और इसमें क्या होगा कि हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होना पड़ेगा। जैसे हमारा हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस हो रहा है तो उसको हमें कलेक्ट करने के लिए बॉइलिंग ट्यूब में ले जाना पड़ेगा। तो पहले बेटा हम आपको बताते हैं, करते हुए दिखाते हैं। हमने ये ले लिया डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड और टेस्ट ट्यूब में इंसर्ट कर दिया। ये हमारा रिएक्शन होने लगा है। अब इसको हम सही तरीके से देखा जाए तो हम इसी में इस तरह से लगा रहते हैं। इसमें हाइड्रोजन गैस देख रहे हो बेटा आप लोग, प्रोड्यूस हो रही है और इस बॉइलिंग ट्यूब में कलेक्ट हो रही है। ठीक है ना। और ये हमारा जो रिएक्शन हो रही है, जिंक प्लस H2SO4 बन रहा है हमारा ZnSO4 प्लस हाइड्रोजन गैस। ये केमिकल रिएक्शन आपको एक स्क्रीन पर दिखाई दे जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। और इसकी थ्योरी भी हम आपको डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। तो बेटा हमारा जो है कि ढेर सारे इसमें हाइड्रोजन गैस कलेक्ट हो चुके हैं। थोड़ा सा अच्छा साउंड सुनने के लिए हम लोग थोड़ा सा अच्छा बढ़िया से कलेक्ट कर लेते हैं हाइड्रोजन गैस को। ठीक है बेटा, अब इसको हम क्या काम करते हैं, साइड में ले जाते हैं आप लोगों को पॉप साउंड सुनाने के लिए। याद रहे ये हमारा बेटा हीट होता है, यह द टाइप ऑफ एक्सोथर्मिक रिएक्शन। यह एक्सोथर्मिक रिएक्शन भी होती है क्योंकि बेटा ये हमारा जो टेस्ट ट्यूब है इसका टेम्परेचर इंक्रीज हुआ है। चलिए इसको बेटा हम लोग साइड में रख देते हैं। अब आपको पॉप साउंड सुनाते हैं अच्छा खासा, ध्यान से सभी लोग सुनिएगा। ये हम मैच बॉक्स ले लेते हैं, थोड़ा सा मैं दूर ही हो जाऊँ तो सही रहेगा। ठीक है, रेडी बॉस, देखना सभी लोग ध्यान देना, आप सभी लोग। ये मुझे बहुत बुरा लगा, कैसा लगा मेरे शेरों। तो बेटा ये हमारा कहलाता है पॉप साउंड। अब मैं क्या काम करता हूँ, आपको एक बार मैं इसको डार्क में करके दिखाता हूँ ताकि आप लोग इसको बढ़िया से अच्छी तरह से जो है कि देख सकें। ठीक है बॉस, इसको मैं हटा लेता हूँ, दूसरा बॉइलिंग ट्यूब लगा देता हूँ और फिर मैं दूसरा फटाक से आप लोगों के लिए मैं प्रिपेयर करता हूँ। नेक्स्ट यही सोल्यूशन प्रिपेयर करूँगा। अब की बार मैं आपको डार्क में दिखाऊँगा, थोड़ा आप लोग डार्क में देखेंगे तो कुछ ज़्यादा आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। क्योंकि हमारा जो हाइड्रोजन गैस है बेटा ये अच्छे तरह से जो है कंबस्ट करती है।
तो हमने स्पैचुला से ले लिया, दोबारा जिंक डस्ट ले लिया बेटा, और जिंक डस्ट लेने के बाद हमने इसमें क्या काम कर दिया, दोबारा सल्फ्यूरिक एसिड, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, याद रखें डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड लीजिए, अच्छा खासा रिएक्शन आपका हो जाएगा। और फिर वही हम लोग प्रोसेस को रिपीट करते हैं। ये हमारा हो गया। अब हम इसको हाइड्रोजन गैस के लिए ले जा रहे हैं, इसको कलेक्ट कर रहे हैं। अब की बार बेटा मैं इसको डार्क में दिखाऊंगा आप लोगों को, ठीक है। आप लोग डार्क में देखिएगा, इसकी आवाज़ भी सुनिएगा, इसमें देखिएगा क्या होता है। देखो ढेर सारे हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस हो रहे हैं बेटा। ये हमारा सॉल्यूशन जिंक सल्फेट बनता जा रहा है, हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होता जा रहा है, कलेक्ट होता जा रहा है इन बॉइलिंग ट्यूब। थोड़ा सा बढ़िया अच्छा खासा आप लोगों को गैस कलेक्ट करवा दे रहा हूँ। अब मैं स्टार्ट करता हूँ अपना नेक्स्ट प्रोसेस। अभी देखिए हाइड्रोजन गैस तो और भी बढ़िया से कलेक्ट हो जाए, अच्छी बात है। ठीक है बॉस, आगे करते हैं। इसको मैं साइड करता हूँ क्योंकि हमारा सफिशिएंट अमाउंट में हाइड्रोजन गैस इस बॉइलिंग ट्यूब में कलेक्ट हो चुका है। अब हम लोग प्रोसेस आगे बढ़ाते हैं। ठीक है बॉस, इसको मैं यहाँ रख देता हूँ, लाइट को बुझा देता हूँ। देखिएगा सभी लोग ध्यान से सुनिए बेटा।